dear students, so today we will learn about the HTML. How do we use it and how do we use the list in our HTML? So whenever we need to write HTML code, so we need to open Notepad for that. So I'm typing here Notepad, and the Notepad has opened here. So first of all, we will type some basic structure of HTML. And as I told you, the basic structure of HTML is the root element is HTML, then the head tag appears, then title, finally title close, then head close, then body begin, then body close, and then HTML close. So this is basic HTML structure which we need to remember. Okay, it is very important, you should remember this basic structure. Now we are gonna to do the test of list. Okay, we want to do the practical of list in HTML. So let me tell you, so in title, okay, title whatever we will specify inside this tag, okay, so basically these all are the tags. HTML is a markup language. Full form is hypertext markup language. So this language is totally based on tags. Okay, so if we want to create a page or a web page which contains some sort of list, so we will do the code in such a way like this one. So this is the basic structure we need to write. Okay, now inside title I want to show list practical. Okay, so this will appear as a title inside the list, inside that web page. Okay, inside body I want to use ordered list. Okay, ordered list or number list. तो हमने पता है कि हमारी टू टाइप्स की लिस्ट होती है, ordered and unordered. So first example we will consider for ordered list. So ordered list के लिए we use ol tag और ol tag close here. हमने ol tag को ओपन करा इधर एंड ol tag को क्लोज कर दिया. नाउ इनसाइड दिस आई वांट टू कीप सम लिस्ट आइटम li. ओके, आई वांट टू कीप सम लिस्ट आइटम, सो आई एम कीपिंग हेयर लिस्ट आइटम सपोज एज ओके ताज महल. ओके, नॉट टेक दिस वन, आई एम टेकिंग द नेम ऑफ द स्टूडेंट. सो फॉर एग्जांपल सपोज आशुतोष. The next list item is Ananya. Second, the next list item is Suryansh. The next list item is suppose Suyash. Okay, so these are the four list items we have inside this list, ordered list. हमने क्या करा, इसकी बॉडी के अंदर वी हैव क्रिएटेड वन ऑर्डर्ड लिस्ट एंड इनसाइड दिस ऑर्डर लिस्ट आई हैव पुट इट फोर लिस्ट आइटम्स, फोर आइटम्स इनसाइड दिस लिस्ट. ठीक है, ऑर्डर लिस्ट टैग क्लोज करा यहाँ पे, ऑर्डर वेल टैग हमने क्लोज कर दिया इधर. सो यू कैन सी नाउ इट क्लियरली, सो बॉडी हेड एंड देन टाइटल. ओके, सो नाउ यू कैन सी हेड ओपन, head close here, inside this there is a title. So this is the way we write the HTML code. Now this file is not saved yet, untitled. Okay, we need to save it. For save, the shortcut key is Control S, so you just press Control S, so save as dialog box will appear. Otherwise you can click over file and save. Okay, now while we save the HTML document, we save it with the extension .html or .htm. So I want to give the name suppose list. Okay, list, then I need to specify, keep it inside this double quotes, dot means extension html and double quotes close. So .html is very important to keep it. Okay, अगर आप .html नहीं लगाओगे तो its text will become, इसका text नहीं तो type क्या हो जाएगा .txt. It will not save as .html. All right, so now I am gonna to save it. So
you just save it. I am saving it on the desktop. So when it will come to desktop, this is the desktop, it will come here, and by default it will come as a in a browser format. Okay, so you can open it in a web browser. So save it, and you can see list is here appearing. List aa gayi hai hamari, humne ye file save kari aur html format se kara to ye hamari web browser ke format mein save ho gayi. Ab web browser isko read kar sakta hai, theek hai, show kar sakta hai whatever be the content here. So if I will double click here and if I will open it, so you can see, so these are the list items which I kept here, and 1 2 3 4 1 2 3 4 is coming as a heading. ठीक है, 1 2 3 4 हमारा नॉट हैडिंग, 1 2 3 4 इज अ सिक्वेंसिंग नंबरिंग, एज अ नंबरिंग इट्स कमिंग. सो इट इज आल्सो नोन एज नंबर्ड लिस्ट. ये हमारी नंबर्ड लिस्ट भी कहलाती है. ठीक है, सो इफ आई वॉन्ट टू चेंज इट, ओके हेयर ओ एल, आई हैवंट स्पेसिफाई एनी एट्रीब्यूट येट. हमने कोई भी एट्रीब्यूट स्पेसिफाई नहीं करा. ओके, बॉडी के अंदर हम एक और टैग लगा लेते हैं, H1 टैग, हेडिंग टैग, और लिस्ट PRACTICAL प्रैक्टिकल्स H1 टैग क्लोज कर दिया. सो इट विल शो, इसे सेव करा कंट्रोल एस एंड रिफ्रेश हेयर. सो यू कैन सी लिस्ट प्रैक्टिकल्स हेयर अपीयर्स. और ये जो हमने लिस्ट प्रैक्टिकल दिया है टाइटल के अंदर, इट इज़ विजिबल हेयर, लिस्ट प्रैक्टिकल. ओके, एंड दिस इज द हेडिंग विच इज़ दिस वन, लिस्ट प्रैक्टिकल्स. And you can see here numbering is 1 2 3 4. Okay, numbering is 1 2 3 4, but I haven't specify any numbering here. कोई भी numbering मैंने नहीं दी. By default इसका जो type है वो number होता है. ठीक है, ordered list का type number होता है, but I want to change it to capital ABCD. So how will I do that? OL के बाद आप इसका attribute specify करोगे which is type. ठीक है, and I want to keep it capital A, capital A. Save it and refresh it. So you can see now A B C D. So अब मैं अगर कोई आइटम ऐड करता हूँ इसके अंदर, L I suppose there we are, and refresh it. So you can see now E is here, and so by this way you can add the items. If I want to specify here small a, save it. Refresh here, so you can see A B C D. It is coming as small A B C D. I can change it to Roman numbers. Save it and refresh it. So first, second, third, fourth, fifth. If I wish to convert it to capital Roman numerals, so Roman numbers, so you can refresh it. First, second, third, fourth, fifth. Okay. So these all are the types I can specify from here. ये सारे के सारे type मैं यहाँ से specify कर सकता हूँ. Is that क्लियर? आई होप इट विल बी क्लियर टू यू ऑल, समझ में आया होगा. इसके अलावा आई कैन मेक द सेम चेंज, इस द सेम चेंज आई कैन डू. अगर मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, और इसे सेव कर देता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ, तो व्हाट इट विल कम, 1 2 3 4 5. इफ़ आई वॉन्ट टू चेंज इट फ्रॉम द CSS कैस्केडिंग स्टाइल शीट, सो व्हाट आई नीड टू डू, मेरे को यहाँ पे एक स्टाइल टैग लगाना पड़ेगा. इनसाइड द हेड आई नीड टू स्पेसिफाई अ स्टाइल टैग. एक स्टाइल टैग लगाया मैंने एंड स्टाइल टैग को क्लोज कर दिया. ठीक है, स्टाइल टैग लगाया, स्टाइल टैग क्लोज कर दिया यहाँ पे. नाउ देयर इज अ प्रॉपर्टी, ठीक है, CSS प्रॉपर्टी होती है, तो मुझे बताना पड़ेगा जो ऑर्डर लिस्ट है उसके बाद कर्ली ब्रेसेस विल स्टार्ट, और इसमें मुझे CSS प्रॉपर्टी स्पेसिफाई करनी पड़ेगी. तो मैंने बताया ऑर्डर्ड लिस्ट का LIST लिस्ट स्टाइल टाइप, इस प्रॉपर्टी की वैल्यू को यू जस्ट सेट इट टू लोअर डैश रोमन. ठीक है, लोअर रोमन में सेट कर दो. ठीक है, यहाँ से भी कर सकता हूँ मैं, फ्रॉम हेयर ओएल टाइप इज इक्वल टू स्पेसिफाई द स्मॉल आई, तो स्मॉल में आ जाएगा. बट इफ़ आई डोंट वांट टू स्पेसिफाई फ्रॉम हेयर, मेरे को अगर स्टाइल टैग के अंदर से करना है, CSS एट्रीब्यूट अप्लाई करने हैं, तो ये एक नई चीज़ है CSS जो आपको समझनी चाहिए. तो ऑर्डर्ड लिस्ट आपको स्पेसिफाई करनी पड़ेगी कि जो ओएल है स्टाइल के अंदर, आपको ये चीज़ देनी पड़ेगी जो हमारी ऑर्डर्ड लिस्ट यूज़ हुई है इस पेज पे बॉडी के अंदर, ऑर्डर्ड लिस्ट
उसका जो टाइप है, लिस्ट का जो टाइप है, लिस्ट स्टाइल टाइप शुड बी लोअर रोमन, ठीक है, एंड सेव दिस एंड व्हेन यू विल रिफ्रेश इट, तो आप देखेंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ ये कन्वर्ट हो गया यहाँ से, ठीक है। इफ़ आई विल चेंज इट टू अपर डैश रोमन तो इट विल कम लाइक दिस, ओके, अपर रोमन कर देंगे तो हम ये हो जाएगी। अपार्ट फ्रॉम दिस यू कैन चेंज इट टू अपर अल्फा, अल्फ़ाबेट में आ जाएगी, सो अल्फ़ाबेट आ गई, और यू कैन चेंज इट टू लोअर अल्फा, सेव इट, सेव इट, सो लोअर अल्फा में आ गई। तो ये काम हमने यहाँ से ना करके, टाइप एट्रीब्यूट में स्पेसिफाई ना करके, हमने इसको स्टाइल टैग के अंदर CSS प्रॉपर्टी में इसकी वैल्यू सेट कर दी, और ऑर्डर लिस्ट के लिए हमने ये इसको स्पेसिफाई कर दिया स्टाइल टैग के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसकी CSS प्रॉपर्टी को यूज़ करा, सो आई होप इट विल बी क्लियर टू यू, ठीक है। इस तरीके से हम इसको चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर हम सीखेंगे अनऑर्डर्ड लिस्ट। अगर मेरे को अनऑर्डर्ड लिस्ट को यूज़ करना है, बहुत सिंपल है, बिल्कुल यही रहेगा सारा कुछ, बट और अनऑर्डर्ड लिस्ट के लिए हम टैग लगाते हैं UL, ठीक है, UL टैग लगाया और UL टैग को क्लोज कर दिया, और बाकी लिस्ट आइटम उसके अंदर वैसे ही रहेंगे, सेव कर दिया। और ये चीज़ हमारी इसके अंदर अनऑर्डर्ड लिस्ट में नहीं होती है, अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर हमारे सिक्वेंसिंग नहीं होती, कोई रोमन नंबर या कोई ऐसे नहीं होता, तो इसलिए उसके अंदर ये वाली वैल्यू नहीं चलेगी प्रॉपर्टी। तो इसको सेव कर दो अभी फ़िलहाल, और इसको रिफ़्रेश करो तो देखो बाय डिफ़ॉल्ट इट इज़ डिस्क, ठीक है, जो इसका टाइप है वो डिस्क आ रही है, राइट। तो अगर मेरे को इसका टाइप चेंज करना है, ठीक, सो आई कैन स्पेसिफाई टाइप, टाइप इज इक्वल टू, मैंने दे दिया यहाँ पे सर्कल, चेंज कर दिया, सो नाउ यू कैन सी इट इज़ अ सर्कल हेयर, चेंज हो गया, दैट इज़ सेम, यहाँ पे टाइप सर्कल चलेगा, वहाँ पे क्या था हमारा, कैप्स कैपिटल ABCD थी, स्मॉल ABCD थी, स्मॉल रोमन थे, रोमन न्यूमरल नंबर्स, सो दोज वर फॉर ऑर्डर लिस्ट। फॉर अनऑर्डर लिस्ट हमारा सर्कल हो सकता है, यहाँ पे स्क्वायर हो सकता है, स्क्वायर सेव करो एंड यू कैन सी इट्स अ स्क्वायर हेयर, ठीक है। तो इस तरीके से हम टाइप एट्रीब्यूट को यूज़ कर सकते हैं अनऑर्डर लिस्ट के लिए, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ से यूज़ नहीं करना चाहता, आई वॉन्ट टू यूज़ इट हेयर, यहाँ पे यूज़ करना चाह रहा हूँ स्टाइल प्रॉपर्टी के थ्रू, तो वहाँ पे मैंने पहले लिखा था OL, लेकिन यहाँ पे तो अब OL है नहीं, मुझे UL को चेंज करना है UL के लिए, ठीक है। तो वॉट विल आई डू हेयर, UL के अंदर आई वॉन्ट टू चेंज लिस्ट डैश स्टाइल डैश टाइप कोलन, इसकी मुझे वैल्यू देनी पड़ेगी, ठीक है। और इसकी वैल्यू को हम दे सकते हैं यहाँ से SQUARE स्क्वायर, अभी स्क्वायर ही है तो हम कुछ और दे देते हैं CIRCL सर्कल, सेव इट, ठीक है। यहाँ पे हमने कुछ स्पेसिफाई नहीं कर रखा, यहाँ से सर्कल दिया है, इसको सेव कर दिया है मैंने कंट्रोल S, एंड यू कैन सी इट बिकम्स सर्कल हेयर। तो हमने अनऑर्डर लिस्ट का स्टाइल चेंज कर दिया, इस अनऑर्डर लिस्ट का स्टाइल चेंज कर दिया बाई यूजिंग द स्टाइल टैग, नॉट द एट्रीब्यूट हेयर, ठीक है। स्टाइल टैग को यूज़ करके CSS प्रॉपर्टी की हेल्प से हमने अनऑर्डर लिस्ट का स्टाइल चेंज कर दिया, ठीक है। तो एक चीज़ ये है, आई होप ये समझ में आई होगी ये प्रॉपर्टी आपको। अब एक सेकेंड प्रॉपर्टी है इसके अंदर जो हम यूज़ कर सकते हैं, अभी आप देख रहे हो हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट तीन इमेजेस ही हैं, राइट, एक या तो ये हो सकती है सर्कल या डिस्क या फिर स्क्वायर, बट वॉट इफ़ आई वॉन्ट टू यूज़ माई ओन इमेज, मेरे को अपनी खुद की एक इमेज यहाँ पर शो करानी है, तो वो मैं कैसे कराऊँगा, ठीक है। सो फॉर दैट सपोज, ओके, लेट मी क्रिएट वन इमेज, हम डाउनलोड भी कर सकते हैं, और अदरवाइज आई विल क्रिएट अ न्यू वन, अपने लिए खुद की बना लेते हैं हम। सपोज आई वॉन्ट टू टेक दिस एंगल, नॉट दिस वन, आई टेक this one, I have selected this, I have selected this and just draw it here and color is red, okay, इसका size थोड़ा छोटा कर देते हैं इमेज का, okay, so this is the size, save it with the name
star नाम से I have saved it. Okay, star नाम से I have saved it on the desktop. So you can see star नाम से this file is here. So if I want to use this, so how will I use? Okay, so I need to specify here the another property list dash style dash image colon url bracket and star star dot extension is png. अगर मैं इसका एक्सटेंशन चेक करूं, व्हाइल आई वाज सेविंग इट द एक्सटेंशन वाज पीएनजी. ओके, जेपीजी नहीं था, पीएनजी था. सो पीएनजी. सेव दिस फाइल, सेव इट एंड नाउ कम टू द ब्राउजर, रिफ्रेश इट और यू कैन सी नाउ दिस आइकन हैज चेंज हियर. इट इज़ माय ओन इमेज आई कैन पुट. ओके, सो बाय दिस वे यू कैन चेंज द इमेज. ओके, सो ये एक तरीका है, आप अपनी इमेज चेंज कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ CSS प्रॉपर्टी. ओके, इसके बाद में एक और प्रॉपर्टी होती है इसकी, दैट इज लिस्ट लाइक सेमी कोलन. नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिस्ट डैश स्टाइल डैश पोजिशन. ओके, दिस स्पेसिफाइज वेदर वी वॉन्ट टू कीप दिस इमेज इनसाइड द लिस्ट और आउटसाइड द लिस्ट. ठीक है, मतलब उसके साथ में इनसाइड रखना है या आउटसाइड रखना है. तो लेट मी कीप इट इनसाइड करता हूँ, इसको सेव करता हूँ एंड नाउ लेट रिफ्रेश दिस. तो ये इधर की तरफ आ गया, अब कुछ खास पता नहीं चला. अगर मैं इसको इनसाइड की जगह, इसके वैल्यू इनसाइड या आउटसाइड हो सकती है. सो इफ आई विल सेव इट एज आउटसाइड, सो बस ये थोड़ा इधर उधर मूव हो रहा है. सो वी आर नॉट एबल टू फाइंड आउट द डिफरेंस बेसिकली कि हो क्या रहा है. ठीक है, इनसाइड और आउटसाइड से. सो होता क्या है कि जो हमारे लिस्ट आइटम्स होते हैं ये एक लिस्ट के अंदर होते हैं और ये आइकन्स बाय डिफॉल्ट बाहर होते हैं. सो इफ आई वांट टू मूव देम इनसाइड विद दिस लिस्ट तो हम इनसाइड लिखेंगे, अदरवाइज आउटसाइड लिखेंगे. ठीक है, बट स्टिल इफ वी वांट टू सी दैट, सो वी कैन डू वन थिंग, एक ट्राई कर लेते हैं. UL जो हमारी अनऑर्डर्ड लिस्ट है उसके अंदर जो लिस्ट आइटम है, सो आई वॉन्ट कि जो बॉर्डर है दैट शुड बी 1px, दैट शुड सॉलिड एंड द कलर शुड बी ब्लू. सेव करो. सो व्हाट आई वॉन्ट टू शो यू द बॉर्डर ऑफ दिस लिस्ट जो हमें दिख नहीं रहे हैं अभी. ठीक है, तो वो आपको विजिबल हो जाए 1px के साथ में, सॉलिड एंड ब्लू कलर में हमें विजिबल हो जाए ताकि हमें पता लग सके कि एक्चुअल में हो क्या रहा है. इसको रिफ्रेश करो. सो यू कैन सी नाउ दिस इज़ द लिस्ट. ये हमारे लिस्ट इस तरीके से है इनसाइड दिस बॉर्डर. ओके, और ये जो इमेज है ये बाहर है, आउटसाइड है. आई वॉन्ट टू कीप इट इनसाइड. ठीक है, लिस्ट के इनसाइड में मुझे रखना है. सो बाई डिफ़ॉल्ट ये पोजिशन की वैल्यू आउटसाइड होती है. आई वॉन्ट टू कीप इट इनसाइड, सो जस्ट स्पेसिफाई इनसाइड, सेव इट एंड रिफ्रेश इट. तो नाउ यू कैन सी इट इज़ इनसाइड. ठीक है, ये इनसाइड आ गया. और इफ़ आई विल स्पेसिफाई इट एज आउटसाइड, सेव इट, सो इट विल नाउ गो टू द आउटसाइड. सो अगर हमारे बॉर्डर्स विजिबल नहीं होंगे हमको, ठीक है, इफ़ इट विल नॉट बी विजिबल, तो आप डिफरेंस आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे कि एक्चुअल में हो क्या रहा है इनसाइड और आउटसाइड से. सो बेसिकली होता बस यही है कि ये जो इमेज है ये उस आइटम के साथ में आगे या पीछे उसके साथ हो जाती है. ठीक है, सो दिस वॉज द वन प्रॉपर्टी. इसके अलावा वी डू हैव वन मोर प्रॉपर्टी. यहाँ पर आपने देखा मैंने एक ये प्रॉपर्टी स्पेसिफाई करी इमेज के लिए और एक ये प्रॉपर्टी स्पेसिफाई करी आउटसाइड या इनसाइड के लिए. और हम यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी भी लगा सकते हैं कि डिस्क, बाय डिफ़ॉल्ट डिस्क क्या आना चाहिए. ठीक है, बट इसकी एक प्रॉपर्टी होती है शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी. ठीक है, शॉर्ट हैंड क्या कहती है कि आप एक साथ ही सारी चीज़ें स्पेसिफाई कर दो, आपको ये सब लिखने की अलग अलग ज़रूरत नहीं है. ठीक है, नो नीड टू राइट ऑल दिस. उसको कैसे यूज़ करते हैं हम, UL लगाएंगे हम, देन एंगुलर ब्रैकेट कर्ली ब्रेसेस
and over here inside this angular curly braces you need to write list dash style. List ka style hum specify kar rahe hain, so you will specify suppose disk inside and url and the star.png. save it. देखो यहाँ से इस हम इसको हटा देते हैं कंट्रोल एक्स. अब सिर्फ एक मैंने यूएल टैग लगाया, यूएल की वैल्यू को चेंज करना चाह रहा हूँ. इसके साथ में मैंने सिर्फ लिस्ट स्टाइल लगाया, पहली ये वाली वैल्यू आई जो इसकी इमेज आएगी बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है, वो आनी चाहिए जो डिस्क हो अगर, ठीक है. तीनों को एक साथ मैं स्पेसिफाई कर सकता हूँ. सेकेंड वन इज़ पोजिशन, कहाँ पर रहेगी, इनसाइड या आउटसाइड. और थर्ड वन अगर मैं अपनी खुद की इमेज अप्लाई कर रहा हूँ तो मैं अपनी थर्ड वैल्यू भी दे सकता हूँ, यहाँ पे तीनों एक साथ दे सकता हूँ. तो अगर ये दे रखी है मैंने तो ये नहीं अप्लाई करेगी, अगर मैंने ये नहीं दे रखा तो ये अप्लाई करेगी. तो मैं अगर इसको सेव करता हूँ और इसको रिफ्रेश करते हैं, सो यू कैन सी ये इनसाइड आ गई क्योंकि मैंने यहाँ पे वैल्यू इनसाइड दी है, ठीक है. अगर मैं ये वाली वैल्यू को स्किप कर देता हूँ कंट्रोल एस तो इट विल मूव टू आउटसाइड, ठीक है. हम वैल्यूज़ को स्किप भी कर सकते हैं इसमें. तो ये शॉर्ट हैंड है कि आप चाहो तो एक साथ ही लिस्ट स्टाइल के साथ एक ही साथ आप तीनों वैल्यूज़ दे दो, आपको अलग अलग स्पेसिफाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. एंड इफ़ यू नीड टू यूज़ ऑल सेपरेटली तो आप उनको सेपरेटली भी यूज़ कर सकते हो. जैसे भी आपको ईजी समझ में आए तो आप उस तरीके से कर सकते हो. सपोज़ इफ़ आई रिमूव दिस, ठीक है, इसको मैंने रिमूव कर दिया. अब मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पर डिस्क आ गई, ठीक है. इफ़ आई विल राइट हेयर सर्किल सेव तो इट विल बिकम अ सर्किल हेयर, ठीक है. इट्स माई चॉइस. आउटसाइड चाहता हूँ मैं आउटसाइड रहे, ठीक है, कंट्रोल एस सेव इट. तो ये आउटसाइड अभी वर्क नहीं करेगा क्योंकि आउटसाइड वर्क करेगा जब हम इमेज का पाथ स्पेसिफाई करेंगे अपनी. तो मैंने यूआरएल दिया, अब अपनी इमेज स्पेसिफाई कर देता हूँ यहाँ पे स्टार डॉट पीएनजी, सेव इट. नाउ यू कैन सी इट इज आउटसाइड. एंड इफ आई विल स्पेसिफाई हियर इनसाइड, सो नाउ इट विल कम इनसाइड. सो बाय दिस वे वी हैव यूज दिस शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी. सो ये शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी भी कहलाती है लिस्ट डैश स्टाइल. इसके अंदर तीनों प्रॉपर्टीज़ आ जाती हैं हमारी, लिस्ट स्टाइल टाइप, टाइप हमारा सर्किल है, ठीक है, लिस्ट स्टाइल इमेज, इमेज हमारी ये वाली लगेगी, एंड लिस्ट स्टाइल पोजिशन जो इनसाइड है. तो इसका सिक्वेंसिंग यही रहेगा, लिस्ट स्टाइल टाइप, लिस्ट स्टाइल पोजिशन एंड लिस्ट स्टाइल इमेज. ये तीनों एक साथ हम पुट कर सकते हैं लिस्ट स्टाइल के अंदर, ठीक है. सो दिस वॉज वन ऑफ द थिंग विच यू शुड नो, ठीक है. इसको प्रैक्टिकली परफॉर्म करके देखना. इसके अलावा अदर प्रैक्टिकल्स आई विल क्रिएट फॉर यू, सो आप उनको वीडियोस को देख सकते हो और आपको इसको समझ में आएगा, ठीक है. कोई भी